इंडिया के जेर इंतजाम कश्मीर में 3 रोज से मुसलसल बारिशों के बाद हुकूमत ने दरियाई जहलिम में सैलाब डिक्लेयर कर दिया है। तालीमी इदारों और जहलिम बैंक्स पर जो सरकारी दफातर हैं वहाँ भी आज छुट्टी का ऐलान किया गया है। हुकूमत का कहना है कि ये एहतियाती तदाबीर हैं, लेकिन जहलिम में जो हम देख रहे हैं इसमें जो पानी का लेवल है वो मुसलसल बढ़ता जा रहा है, क्योंकि ये दरिया जो है ये जनूबी कश्मीर से आता है, जो वेरीनाग से ओरिजिनेट होकर फिर पाकिस्तान की तरफ जाता है। इसमें 2014 में भी सैलाब आया था, जिसकी वजह से कई महीनों तक कश्मीर में आम जिंदगी ठप हो गई। इससे कबल पिछले हफ्ते जम्मू में बादल फटने के बाद आई तुगयानी में कई लोग हलाक हो गए थे। 60 से ज्यादा लोगों की हलाकत की सरकार ने खुद तस्दीक कर दी है, लेकिन कल भी डोडा जिले में बादल फटने के बाद आई तुगयानी से 4 अफराद हलाक हो गए। जाहिर है क्लाइमेट चेंज की वजह से पूरे जनूब एशियाई खत्ते में इस तरह के बहरान आए रोज आते हैं और मानसून भी बहुत स्ट्रांग होता है, लेकिन अब कश्मीर में लोगों को 2014 के सैलाब का खदशा जैसा लगता है। इसलिए लोग जहलिम के किनारे जो लोग रह रहे हैं या जो हाउस बोट्स में रह रहे हैं वो वहां से मुंतकिल होकर महफूज मकामात की तरफ जा रहे हैं।